नमस्कार। बस आपसे कहना चाहते हैं कि आप हमें हँसते हुए देखते हैं, पर उस हँसी चेहरे के पीछे बहुत सारी दर्द है। मैं भी उदास रहती हूँ, पर अपने आप को यही समझाएं कि मेरा भी तो कोई ख़ास है, अपना है, उसके लिए मुझे जीना है। इसलिए मैं हर रोज़ हँसती हूँ और गुनगुनाती हूँ और अपनों के लिए हँसती हूँ, बोलती हूँ। इसलिए आप सबसे ये कहना चाहती हूँ कि आप कभी भी जीवन में दुखी रहे या अकेले पड़ जाए तो हिम्मत मत हारा कीजिए उन अपनों के लिए जो आपको प्यार करता है। आपकी फैमिली आपको प्यार करती है, ख्याल रखती है, खोजती है, उनके साथ बने रहिए। हमारी ही विनती है आप सबसे। फैमिली बहुत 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 ज़रूरी है सभी के लिए। इसलिए मैं बहुत बहुत ही दुखी रहती हूँ, पर फिर भी मुस्कुराती हूँ, हिम्मत नहीं हारती। इसलिए आप सभी हिम्मत मत हारिए। कभी भी अकेले पड़ जाए तो फैमिली के साथ बने रहिए, हंसते ही रहिए, प्यार कीजिए। हमारी ईश्वर से ही विनती है।